الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله مولانا العظيم وقال الله تعالى في عظمة رسوله الكريم الرؤوف الرحيم صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وزيائها وقوت القلوب وغذائها وعاله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى جميع إطرته وأهل بيته وأنصاره وأحبابه وعلى جميع أولياء أمته وصلحاء ملته وعلماء دينه وشهداء محبته رضوان الله تعالى وصلوات الله تعالى عليهم أجمعين اللہ جل جلالہ و جل شانہ اپنے فضل و کرم اور اپنے حبیب طبیب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زلف عنبری اور نالین پاک کی برکتوں اور سعادتوں کے طفیل اپنی بارگاہ میں آج کی ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں اپنے محبوب کے صدقے اور محبوب کے محبوبوں کے صدقے ہماری اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرماتے ہوئے ہمیں اللہ تبارک و تعالی اس کے فیوضات اور برکات سے مالا مال فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی صاحبان حال کی برکتوں سے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے اور اپنے فضل اور اپنے کرم کا حصہ ہماری دنوی اور اخروی زندگی میں اپنے حبیب کے صدقے عطا فرمائے قرآن مجید کی ایک آیت پاک جس کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے تھوڑی دیر قرآن کو سمجھنے کی ہم اور آپ لوگ کوشش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح سجائے اور جو سجائے اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم اللہ تبارک و تعالی کا اس بات پہ شکر ادا کرتے ہیں اور یہ شکر کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں رات کے اس ڈلے پہر میں اس کے محبوب کا ذکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے رات کے زندگی میں ایسی راتیں اور ان راتوں میں آنے والی کچھ گھڑیاں بندے کے حال کو بدل دیتی ہیں
बारगाह रिसालत और अजमत व मर्तबा रिसालत ये है कि आका फरमाते हैं हयाती खैरुल्लकुम व ममाती खैरुल्लकुम, मेरा जीना भी उम्मत के भले के लिए है और मेरा दुनिया से पर्दा करना भी तुम्हारे भले के लिए। एक और हदीस में आका फरमाते हैं कि इन्नला यनामु आइनी वला यनामु कल्बी, अब चाहे हयाती में आँख बंद करूं या ममाती में आलम ममात में आँख बंद करूं, मेरे आँख बंद करने से ये मत समझना कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सो गए, ये मत समझना कि मैं आराम में हूँ। सोना एक गफलत है और नबी हर गफलत से पाक है। बारगाह रिसालत में मदह सराई करते हुए हजरत हसन बिन साबित ने यही बात अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह अजमलो मिन कलम तरकत आईनी वहसनो मिन कलम तले दिन निसा खुलिकत मुबर्रम मिन कुल ऐब कान्नक खुलिकत कमा तशा, हर ऐब से रसूलुल्लाह को खुदा ने पाक मुनज़्ज़ा मुबर्रा पैदा फरमाया है। ज़ाते रसूल में कोई ऐब कोई नक्स कोई खोट कोई खामी कोई खता कोई लग्ज़िश न सीरत रसूल में न ज़ाते रसूल में, हर ऐब से पाक यानी कायनात इंसानियत में सबसे ज्यादा अतियब सबसे ज्यादा अनफस सबसे ज्यादा अकमल सबसे ज्यादा अतम सबसे ज्यादा अतियब और अनसफ जात अगर किसी की है तो वो ज़ाते रसूल है। अल्लाह पाक ने कोई ऐब हुजूर की जात में नहीं रखा न सीरतन न सूरतन, आका की नसीरत में कोई ऐब है न सूरत पाक में कोई ऐब है, कोई नक्स नहीं है। नींद एक ऐब है गफलत है, बंदा नींद में हो तो न जाने किन ख्यालों में हो, उसका जिस्म के आज़ा कहाँ कहाँ हो। इसीलिए हुक्म यह है कि जब नींद से उठो तो हाथों को धो लिया करो, इसलिए कि न जाने कहाँ उसने रात गुजारी हो। तो नींद एक गफलत है, अब वो नींद हमेश की हो या चंद घड़ियों की हो, हमेश की नींद को मौत कहते हैं, घड़ियों की नींद को आराम कहते हैं। कोई भी मौत हो कोई भी नींद हो, नींद एक गफलत है, गफलत एक ऐब है। ज़ाते रसूल को खुदा ने इस ऐब से भी पाक बनाया है। आका फरमाते हैं कि मैं आँख बंद जरूर करता हूँ, मेरे आँख बंद करने से ये मत समझ लेना कि तुम्हारे रसूल सोए हैं, तुम्हारे रसूल आराम में हैं। मैं आँख सिर्फ इसलिए बंद करता हूँ ताकि उम्मत को सोने का ढंग मिल जाए, तरीका मिल जाए, सलीका मिल जाए। अब राम मेरा सवाल तो इन्नला यनामु आयनी वला यनामु कल्बी, आँख बंद रहती है दिल मेरा हमेश जागता ही रहता है। आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर लम्हा जागते हैं, उम्मत का हाल जानते हैं, उम्मत का हाल देखते हैं, मुलाहिजा फरमाते हैं। हर कसो नाकस पर हुजूर की निगाह पाक है। हम उसका शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह पाक ने किसी के वसीलों से हमें रातों की इन घड़ियों में उसका जिक्र करने की तौफीक अता फरमाई। हमारी रातें बहुत कुछ गुजर जाती हैं, ये लम्हात ज़िंदगी बार बार आया नहीं करते। अल्लाह ताला ऐसे लम्हात की कदर करने की तौफीक दे और ऐसे लम्हात पैदा करने वालों की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। बरे कैफ कुरान के मजमून को थोड़ी देर समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह का कलाम क्या इरशाद फरमाता है, 22वां पारा है, सूरह आज़ाब है, आयत नंबर 36 मैंने पढ़ी है। अल्लाह तबारक व तआला इस आयत में अपने मखसूस बंदों का बयान फरमाता है और यूं कहें कि इंसानों में उन इंसानों का बयान करता है जो अल्लाह के पसंदीदा हैं। सब इंसान अल्लाह के बंदे हैं लेकिन इंसानों में भी कुछ चुनिंदा बंदे हैं
जिनको अल्लाह ने ये दौलतें अता फरमाई। कुरान मजीद ने उन इंसानों का बयान किया है, रातें सब इंसान गुजारते हैं, रातें वो भी गुजारते हैं जो खुदा के चुनिंदा हैं, दिन सब गुजारते हैं, दिन वो भी गुजारते हैं, जीवन सब जीते हैं, जीवन वो भी जीते हैं, लेकिन मेरे रब ने कुछ बंदों के लिए इनाम जो अता फरमाए हैं उसका बयान फरमाया। जमीन पर कुछ बंदों के औसाफ बयान किए हैं, जमात इंसानों में कुछ बंदों के वस्फ बयान किए, खूबियां बयान की हैं, और इरशाद फरमाया सुनो इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, जमीन पर बसने वाले जितने बस रहे हैं, रिज्क देना मेरा काम है, मैं राज़िक हूँ, मैं रब हूँ उनका, जमीन सबके लिए बनाई है, आसमान सबके लिए है, चांद सूरज की रोशनी सबके लिए है, सितारों और कहकशाओं की ये जिल मिलाहट सबके लिए है, जमीन का सब्जा सबके लिए है, खेत खलियान सबके लिए है, बादल पानी सबके लिए है, लेकिन इन सबों में कुछ बंदे हैं जो मेरे इतने खास हैं कि इसके अलावा भी मेरे पास उनके लिए नेमतें हैं, मजीद नेमतें हैं, और ऐसी नेमतें कि आंख ने कभी देखी नहीं, कानों ने कभी सुना नहीं, जबान ने कभी चखा नहीं, दिल ने कभी एहसास किया नहीं, इससे भी अनमोल और आला नेमतें हैं जो हमने तैयार कर रखी हैं, गिन कर रखी हैं, जमा कर रखी हैं, और ये सबके लिए नहीं है, ये उनके लिए है जिनकी वस्फे हमने कुरान में बयान किया। पहले बंदे इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, रूए जमीन पर वो इंसान जो मुसलमान है मर्द और मुसलमान है औरतें। अल्लाह तबारक व तआला ने 10 वस्फे बयान की हैं इस आयत पाक में, मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतों की, मर्द और औरत दोनों की, चूंकि कुरान फरमाता है अल्लाह की बारगाह ये नहीं देखती कि ये मर्द है तो सवाब ज्यादा दूं, ये औरत है तो सवाब कम करूं, या औरत है तो सवाब ज्यादा दूं, मर्द है तो सवाब कम करूं। मेरा रब फरमाता है सूरह शारा में इरशाद फरमाया सुनो मन अमल सालेहन मिन ज़करिन औ उनसा वो हुवा मुमिनुन फलनुहयन्नहु हयातन तय्यबा वलनजज़ियन्नहुम अहसना मा कानू यअमलून। फरमाया कि जो बंदा नेक अमल करे, इस्लाम की दौलत कबूल फरमा ले, मेरे महबूब पर ईमान ले आए और आमाले सालेहा की जिंदगी गुजारे, फरमाया वो मर्द हो के औरत अगर मेरे मुस्तफा का गुलाम है तो हम उसे बेहतरीन जिंदगी अता फरमाते हैं। अल्लाह की बारगाह में मर्द और औरत को नहीं देखा जाता, अल्लाह की बारगाह में मर्द और औरत नहीं देखा जाता कि मर्द हो तो ये दूं, औरत हो तो कम दूं, नहीं। बारगाह मुस्तफा कुरान दूसरे मकाम पे फरमाता है रिजालुन ला तुलीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, असल मर्द तो वो हैं कि वो कारोबार भी करें, बिजनेस भी करें, खेत खलियान में रहें, माल मवेशी भी रखें, कारोबार भी करें, आल औलाद भी हो, कुंबे परिवार भी हो, संसार भी हो, इसी संसार में रहे, इसी कायनात में रहे, लेकिन फरमाया सब कुछ करें पर उनके दिल एक सेकंड के लिए भी मेरे मुस्तफा से गाफिल ना हो। वो ओरिजिनल मर्द है जिनके दिल जाकिर है, गाफिल नहीं है, जो दुनिया में रहकर इसी माहौल में रहकर अपने दिल को कभी गाफिल नहीं रखा, जिनके दिल मेरे महबूब की याद में तर और ताजा रहते हैं। फरमाया वो मर्द है, वो कुछ कारोबार और बिजनेस भी करे तो ये कारोबार, ये बिजनेस, ये दुनिया, ये बाग दौड़ उन्हें सब कुछ तो बना सकती है, मेरे मुस्तफा से कभी गाफिल नहीं कर सकता। कुरान मजीद ने मुसलमान मर्दों और मुसलमान औरतों की खूबियों को बयान किया है। इस्लाम पाकीज़ा दीन है, हमें क्या जीवन जीने का इस्लाम मैसेज दे रहा है। फरमाया पहली अलामत यह है कि जो इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, सबसे पहले मुसलमान बनो,
मर्दों औरतों में जिसमें इस्लाम की खूबी आ जाए, पहला बस। एक और मकाम पे अल्लाह का कुरान इरशाद फरमाता, या अय्युहल्लज़ीना आमनू फदखुलू फिस्सिल्म काफा, ए मुसलमानों तुम इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, तुम्हारी चाल में भी इस्लाम नजर आए, चलन में भी इस्लाम नजर आए, गुफ्तार में भी इस्लाम नजर आए, किरदारों में भी इस्लाम नजर आए। यानी तुम पहले मुसलमान बन जाओ। ये दौलत इस्लाम अल्लाह ने सबको अता नहीं फरमाई, ये तो उसकी नजर में जो आदम की औलाद में उसको पसंद आ जाता है उसे वो इस्लाम की अजीम दौलत अता फरमाता है। फरमाया पहली वस्फ के वो मुसलमान हो, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो। शाने नुज़ूल कुछ इस तरह का है कि हुजूर की बारगाह में खातून ने अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह हमारे लिए कुरान ने तो कोई आयत ऐसी खुली बयान नहीं फरमाई कि जिसमें हम औरतों का भी बयान हो। तो अल्लाह पाक ने फौरन ये आयत नाजिल फरमाई, 10 वस्फें जो मर्दों की रखी वो 10 वस्फें औरतों को अता फरमाई, और इरशाद फरमाया कि पहली वस्फ है इस्लाम की, इस्लाम पाकीजा मजहब है। इस्लाम फरमाया मुसलमानों पहले मुसलमान बनो, सोचो विचार में तुम मुसलमान हो, तुम्हारी सोच भी मुसलमानी हो, फिक्र भी मुसलमानी हो। आपने मुझसे पहले ऐलान सुरी में और खुतबात खिताब में एक बात सुन रहे थे कि तुम मुसलमान बनो, मुसलमान बनो। कुरान ने 1400 साल पहले कहा है तुम सोच के भी मुसलमान बनो, किरदार के भी मुसलमान बनो, और तुम्हारे चाल चलन में भी इस्लाम झलके, इस्लाम नजर आए। तुम्हें कोई ये न पूछे कि कौन हो, तुम्हारी पहचान ही खुद वजूद बन जाए, दुनिया देखकर पहचान ले कि ये मुस्तफा का गुलाम है। इस्लामी पहचान बनाए रखो। जब कुरान की यह आयत नाजिल हुई फदखुलू फिस्सिल्म काफा, तो बात यह थी कि यहूदियों के जबरदस्त आलिम सहाबी रसूल बने हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम। तो जब हुजूर के जात पर यहूदियत यानी मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले, अब जब इस्लाम आ गया तो सारी बातें एक तरफ, इस्लाम को मानो। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम और उनके कुछ रफका जो हुजूर की जात पर कलमा पढ़ के मुसलमान हुए तो इस्लाम तो कबूल कर लिया, लेकिन यहूदियत की कुछ कुछ बातें उन्होंने कबूल रखी थी अपने आप में, जिसको जिसकी परंपरा पर वो अमल पैरा थे। एक बात, इतवार के दिन की बड़ी इज्जत करते थे, यहूद आज भी कर रहा है, और पूरी दुनिया में नेशनल हॉलीडे, इंटरनेशनल हॉलीडे अगर कोई दिन है तो वो संडे का रविवार, ये यहूदियों का दिन है, आज से नहीं मूसा अलैहि सलाम के ज़माने। इस वक्त इंटरनेशनल हॉलीडे, इस वक्त आलम इस्लाम भी अगर हॉलीडे मना रहा है, यानी इस्लामी इमारतें भी हॉलीडे मना रही हैं, तो संडे को मना रही है। ये यहूद का कब्जा, यानी इतवार के दिन की वो इज्जत करते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम और कलमा पढ़ने वाले ये सहाबी हो गए, लेकिन उन त्योहारों को मनाते थे। आप समझने जैसी बात है, संडे के दिन की खाली इज्जत क्या करते हैं? इस दिन कारोबार बंद, बिजनेस बंद, मार्केटें बंद, दुकानें बंद, शिकार बंद, मछली पकड़ना बंद। वो यही था, शनिचर को जमा करते खड्डों में और इतवार को लेने जाते, कुरान ने मूसा अलैहिस्सलाम ने मना कर दिया। तो अभी इतवार के दिन की हॉलीडे रखते हैं, और गोश्त ऊंट का नहीं खाते, क्योंकि यहूदियत में मूसवी शरीयत में ऊंटनी का दूध और ऊंटनी और ऊंट का गोश्त मना था, इसीलिए इन्होंने भी इसको बरकरार रखा इस कानून को, हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम और दीगर इनके रफका जो मुसलमान हो गए, लेकिन परंपरा उनकी सलामत रखी यहूदियत की। इतवार को हॉलीडे करार दे दिया रखा अपने पर, और ऊंट के गोश्त से और दूध ऊंटनी के दूध से अपने आप को बचाए रखा। ये खबर हजरत मलके जिब्राइल ने रसूलुल्लाह को सुनाई, कहा मेरे महबूब ये अब्दुल्ला बिन सलाम आपके सहाबी हैं, और आपके होते हुए आपके मानने वाले होकर ये किसकी पैरवी कर रहे हैं?
मेरे महबूब ने बुलाया और आयत सुनाई फदखुलू फिस्सिल में काफा। या ये आयत अबू बकर के लिए नहीं उतरी? अरे वो तो दीन की पहचान है। ये उमर और उस्मान और अली और असाबे रसूल के लिए नहीं उतरी? उनकी तो एक एक अमल दीन की पहचान है। अबू बकर उमर और सहाबा किराम के लिए तो फरमाया असाबी का नुजूम फबे अयहिम इक्तदाई तुम एतदाई तुम, मेरे कुल सहाबा सितारों की मिसल है। जो भी किसी सहाबी के तर्ज जिंदगी को अपनाएगा अल्लाह ताला उसे हिदायत का नूर अता फरमाएगा। बात सहाबा के लिए नहीं आई थी, उनके लिए जो यहूदियत से कन्वर्ट होकर आए थे, उनके लिए जो ईसाइयत से कन्वर्ट होकर आए थे, उनके लिए जो कुफर से कन्वर्ट होकर आए थे, उनके लिए जो शिर्क से कन्वर्ट होकर आए थे, लेकिन वो इस्लाम का चोला तो पहन लिया, इस्लाम का लिबादा तो पहन लिया, पर उनकी रग रग में पुरानी परंपराएं थी। कुरान मजीद ने अलल ऐलान किया कि मेरे महबूब इनको बता दे कि ज़ाते मुस्तफा के होते हुए अब न मूसा की पैरवी करे, न हजरत ईसा की पैरवी करे, न अंबिया अलैहिस्सलाम की पैरवी करे। मा अल्लाहु रसूलहु फहु हलालुन व मा हर्रमल्लाहु रसूलहु फहु हरामुन। मेरे मुस्तफा ने जो हलाल कर दिया वो हलाल है, जो मुस्तफा ने हराम कर दिया वो हराम है। अगर ये मुसलमान है तो फदखुलू मुकम्मल इस्लाम में दाखिल हो जाए। और नेशनल इंटरनेशनल अगर हॉलीडे रखना है तो जुमा के दिन को रखें, जो यौम ईद है। मेरे मुस्तफा जो यहूद से कन्वर्ट होकर आए हैं उन्हें बता दो कि हर पुरानी रस्म छोड़ दो और मुस्तफा के तरीकों को अपना लो। कुरान ने हमें ये मैसेज दिया, इस्लाम ये कहता है हम पुरानी रविश छोड़ दें। जिस पर हमारे बाप दादा गुजरे हैं उनके पास इल्म नहीं था, समझ नहीं थी, गलत रस्मों रिवाज में आ गए, गलत परंपराओं के नीचे दब गए, सोसाइटी और कल्चर के माहौल में दब गए, शर्म ना शर्मी की बातों में दब गए। इस्लाम कहता है अब इल्म का नूर तुम्हारे पास आ चुका है, ताकत आ चुकी है, तो तुम पुरानी परंपराओं से, हाँ वो परंपरा जो तुम्हें हया दे, जो तुम्हें अदब दे, जो तुम्हें सलीका दे, जो तुम्हें बड़ छोटे बड़े का अदब दे, तमीज दे, जो तुम्हें मरवत दे, जो इंसानियत दे, इंसान बनाए, वो परंपरा सलामत रखो। वो परंपरा जो तुम्हें इंसानियत के नाम पर कलंक हो, जो मरवत को तोड़ने वाली हो, जो अमीरी गरीबी का फर्क करने वाली हो, जो काले गोरे में फर्क करने वाली हो, जो यतीमों मिस्कीनों नादानों की हक तलफी करने वाली हो, वो परंपरा जो फजूल खर्ची हो, वो परंपरा जो शैतान की राय हो। फरमाया फदखुलू फिस्सिल में काफा वला तत्तबिउ खुतवात शैतान, ये शैतान के रास्ते हैं। हर शैतान के रास्ते को छोड़कर, चूंकि यदू को मिला जहन्नम, शैतान तुम्हें जहन्नम की तरफ बुलाता है, उसे छोड़ दो। तरीका अपनाना है तो मेरे मुस्तफा का अपनाओ, वो तुम्हें अल्लाह की मारिफत और जन्नत की तरफ बुलाते। इसलिए फरमाया पुरानी परंपराओं को, रीत रिवाज, वो रीत रिवाज जिसमें इस्लाम के खिलाफ वर्जी हो, वो रीत रिवाज जिसमें शर्म हो, हया हो, मरावत हो, मानसाई हो, कबीले खानदानों के आपस का मेल मिलाप हो, अमन हो, प्रेम हो, भावना हो, आस्ती हो, उनको सलामत रखा जाए। और वो परंपराएं जो इस्लाम के खिलाफ हों उनसे हटकर वो परंपराएं अपनाई जाएं जो रसूलुल्लाह ने अता फरमाई। बस एक जुमले में कुरान ने पूरा कह दिया। अब मेरा रब फरमाता है मुसलमान बनो, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, जो पूरे मुसलमान बन जाए। बात यहाँ पर खत्म नहीं की परंपराओं पर। फरमाया खाली इस्लाम ये नहीं है कि परंपराएं छोड़ दो। अब आइए हुजूर की बारगाह में सवाल करें, या रसूल अल्लाह मल इस्लाम, ये इस्लाम क्या है? हम मुसलमान तो कहलाते हैं पर इस्लाम है क्या? तो मेरे महबूब इरशाद फरमाते हैं इस्लाम ये है कि सबसे पहले जबान से शहादत वल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल। सबसे पहले तेरी जबान जाहिर, तेरी जाहिरी जबान से, अभी अंदर की बात बाद में आ रही है, का तेरे जाहिरी जबान से तू ये गवाही दे कि कायनात में
इबादत के लायक, पूजा पाठ के लायक, माथा टेकने के लायक, नमन के लायक, किसकी बारगाह में नमन किया जाए, झुकने के लायक, इबादत के लायक, बंदगी के लायक, इलाह होने के लायक, माबूद होने के लायक अगर कोई हस्ती है तो वो अल्लाह तबारक व तआला की है, और उसके बरगजीदा मकबूल तर मकबूल, अफजल तर अफजल, आसन तर आसन कायनात खुदावंदी में अगर कोई अल्लाह का प्यारा है तो वो मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये जबान से कहे, लाखों की भीड़ में भी कहे, रातों की तन्हाई में भी कहे, तेरी खलवतों में भी कहे, तेरी जलवतों में भी कहे, तलवारों के साए में भी कहे और फूलों की सेज पर भी कहे। हजरत अबू बकर सिद्दीक गुजरे हैं, सैयदना बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन को उमैया बिन खल्फ और दीगर तमाम मुशरिकीन और दुश्मनान अंगारों पर रेत के ऊपर अंगारे, अंगारों पर हजरत बिलाल की नंगी पीठ है, सिर्फ सतर छुपी है नाप से लेके घुटनों तक, इतनी सतर छुपी है और पीठ नंगी है, तपते अंगारे हैं, कोयले तपते जलते कोयलों पर लिटा दिया है, पीठ चर्बी छोड़ रही है हजरत बिलाल, और ऊपर सीने पर वजनी सील पत्थर लगा हुआ है, वजनी पत्थर, और उमैया बिन खल्फ पांव में जूता पहनकर बिलाल के मुंह पे जूते मारता है, लातोड़ता है, लाते मारता है और कहता है, ए बिलाल, जबान पर ये जो कलमा पड़ रहा है ना, अहद अहद पुकार रहा है, ये छोड़ दे, बंद कर दे, न अल्लाह का नाम ले न रसूलुल्लाह का नाम। कभी बिलाल कहते अहद अहद, कभी कहते अहमद अहमद, का अहद भी छोड़ अहमद भी छोड़, तब तुझसे ये जुल्म कम हो जाएगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक गुजरे, कौन है अस्तकुस सादिकीन जिसे कहा जाए, कौन है अफजलुल बशर बादल अंबिया जिसे कहा जाए, कौन है कि जिस पर अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब की खुल्लत जिसे अता फरमाए, जिसे रसूलुल्लाह की रिफाकत अता फरमाए, जिसकी चाल चलन का बयान कुरान फरमाए। एक सहाबी अबू बकर ऐसे हैं जिनकी सहाबियत पर कुरान सनद अता फरमाए, बाप को भी सिद्दीक कहे, बेटी को भी सिद्दीक का लकब अता फरमाए। वो अबू बकर सिद्दीक गुजरे हैं, बिलाल हबशी पर जुल्म हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, चोरी नहीं की थी बिलाल ने, डकैती नहीं की थी बिलाल ने, कोई गुनाह पाप नहीं किया था, कोई अपराध नहीं किया था, ये अपराधी नहीं थे, न समाज के अपराधी, न कानून के अपराधी, न हुकूमत के अपराधी, अपराध सिर्फ इतना है कि जबान से कह रहे थे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इधर जबान भी महवे जिक्रे खुदा थी, उधर दिल भी महवे यादे मुस्तफा था। खता ये थी, जुर्म ये था। हजरत अबू बकर सिद्दीक गुजरे, राजदार मुस्तफा हैं, जो रसूल के अबरू के इशारे को समझ जाए, जो मुस्तफा के राजदार हैं, करीब से गुजरे, देखा एक बड़ा वजनी पत्थर बिलाल के सीने पर है, नीचे अंगारे हैं जिससे चर्बी हजरत बिलाल, ये पीठ की खाल निकल चुकी है, जल चुकी है और खून नहीं, अंगारों में चर्बी जल रही है जिसकी बदबू आ रही है। हजरत अबू बकर सिद्दीक करीब पहुंचे, उस वक्त दोपहर की घड़ी थी, न उमैया बिन खल्फ है, ये ऐश परस्त लोग, ये जालिम और सफाक लोग अपने घरों में गए हैं खाना खाने के लिए। हजरत बिलाल तन्हा तड़प रहे हैं उस तपती सहरा पर, बल्कि जमीन अरब भी उसकी वफाओं को आज सलाम पेश कर रही है, जमीन अरब का जर्रा जर्रा बिलाल की यादों को सलाम वफा पेश कर रहा है। तभी तो जामी ने कहा था, असाबे रसूल 7 लाख थे, 36,000 सहाबा मदीने में रहते थे, मुस्तफा ने मुअज्जिन किसी को नहीं बनाया, अबू बकर कुरैश का सरदार खड़े हैं, उमर कुरैश की आबरू खड़े हैं, उस्मान कुरैश का सखी खड़े हैं, मुस्तफा ने फतेह मक्का के दिन इन सब कुरैशियों के बीच में काबे की छत पर चढ़ाकर हमेश के लिए मुअज्जिन बनाया, तो हबशे में बसने वाले इस बिलाल हबशी को क्या खूबी बिलाल में थी, क्या खूबी कमाल बिलाल में था, उस नुमाले तो बहुत थे,
सीरत और किरदार की खूबियों वाले बहुत थे। बिलाल कहते हैं हुस्न न था, दल जायदाद मेरे पास न थी, था तो सिर्फ ये था कि तन भी मुस्तफा का था, मन भी मुस्तफा का था। मेरा तन भी तेरा, मेरा मन भी तेरा, मेरे तन से भी आवाज आती थी, रूक जा आहत आहत नाल पुकारे, मेरे मन से भी आवाज आती थी कि मन का रेशा रेशा मोहम्मद मोहम्मद। एक खूबी थी बस उसके हो गए थे। अब दुनिया का जुल्म एक तरफ, बिलाल एक तरफ, और ये मकाम सिर्फ यहाँ तक नहीं रुका। काबे की छत पे चढ़े हैं, अजान दे रहे हैं, मन की अकीदत को सलाम पेश करते हैं, दुनिया सलाम पेश करे। आज दुनिया को फतवे नजर आते हैं, रसूल को हाजिर माने के न माने, रसूल को हाजिर और नाजिर समझे के न समझे, सलाम यहाँ से पढ़े वो सुने के न सुने। अरे बिलाल कहते हैं 1400 साल पहले अल्लाह के घर काबे पर हजरत बिलाल खड़े हैं और महबूब ने इरशाद फरमाया अजान दे। अरस की मेरे मकीन, मेरे महबूब, ए मेरे शाये खूबा, जहाँ था तेरे हुक्म पर मौ काबे की तरफ करके आजान दिया है, आज तो काबे पर खड़ा हूँ, किधर मौ करके आजान दूँ। मेरे महबूब कहते हैं वो काबा है, जब आजान दी तो उधर मौ की, आज तेरे सामने काबे का काबा है, मेरी तरफ मौत करके आजान देता रहे। बिलाल का ये तर्ज जिंदगी हमें एक जहन दे रहा है, अगर जिंदगी में हुजूर के न बन सके तो क्या कमाया हमने। जायदाद कमा ली, दौलत कमा ली, ढेर लगा दिए, हैफ है उस जिंदगी पर के 60-70-50-40-100 साल की उम्र मिली, लेकिन हम अपने आप को मुस्तफा का न बना सके। ये तन भी उसका सदका है, ये मन भी उसका सदका है, कायनात का जर्रा जर्रा उसका सदका है। अगर महबूब न होते तो आज ये नाजो नेम भी हमें नसीब न होते। हजरत बिलाल हमें जहन दे रहे हैं। अब सिर्फ बात यहाँ पर नहीं रुकी है, अजान दे रहे, महबूब काबे के गिर्द घूम रहे, जिधर हुजूर उधर बिलाल का चेहरा, अजान हो रही है चेहरा घूम रहे, गर्दे काबा हुजूर घूमे और काबे के गिर्द अजान बिलाल घूमे, जिधर मुस्तफा उधर आजान में रुख, जिधर हुजूर हुजूर उधर आजान में रुख। यही तो अदा थी जिसे देखकर जामी ने इशारा किया था कि क्या समझते हो बिलाल को, अजान तो दुनिया में सब देंगे, मौजिन तो कई आएंगे। बिलाल वो मौजिन था कि मलाइक तरफ लाख तस्बीह नी गोयन जो गोयन अजान बिलाल मोहम्मद। जब मोहम्मद का बिलाल अजान पढ़ता था तो फरिश्ते फख्र के साथ वाह वाह की तस्बीह किया करते। ये बिलाल, अबू बकर सिद्दीक करीब आए, देखा बहुत तकलीफ हो रही है, अंगारों पे किसी को लिटाया जाए, फिर उसे तड़पाया जाए, ऊपर भारी वजनी पत्थर रख दिया जाए। हजरत बिलाल को देखा, वो आह सर्द भर रहे थे, दर्द की कर्रा रहे थे दर्द में, करीब आए बैठे, आंख बंद है, सर पे हाथ फेरा, आंख खुली, जूते मार रहे थे, अचानक किसने शफकत से हाथ फेर दिया, आंख खुली तो देखा अबू बकर है, राजदारे रसूल है, रफीक मुस्तफा है, यारे गारे महबूब है और मिजाज शनासे मुस्तफा है। हजरत बिलाल ने कहा अबू कुहाफा के बेटे आप काए बिलाल, तुझे बहुत मारते हैं, गुलाम है इनका, ये अहद नाल नाम जो पुकार रहा है बंद कर दे। जब उमैया, जब ये अबू जहल, जब उतबा, जब शैबा, ये सफाक लोग, ये टेररिज्म और आतक लोग जब तेरे सर पे खड़े हों, जालिम लोग जब तेरे सामने खड़े हों, तो अल्लाह रसूल का नाम न लिया कर, उनको चिढ़ होती है इस नाम से। तो तू जबान दिल से कह रहा है ना, मान रहा है अल्लाह एक है, तो दिल में रख, जबान पर मत ला, हुजूर का नाम जबान पे मत ला, तुझे मारते हैं, दर्द होता है तुझे, वजनी पत्थर सीने पे है, दर्द नहीं था।
अंगार पे लेटे हैं, इतने दर्द नहीं थे। एक आहे सर्द भरते हैं और कहते हैं बिलाल दर्द अब, कहते हैं अबू बकर अब तक दर्द न था, अब दर्द पैदा हो रहा है। बात समझ में नहीं आई, क्या कह रहे हो? काबू बकर खुदा की इज्जत की कसम, नाम न लू तो अंगारों का एहसास जिस्म को होता है कि तपते अंगारे हैं, वजनी पत्थर है, और जैसे ही जबान पे उसका नाम लेता हूँ तो मन को एक शांति मिल जाती है, सुकून मिल जाता है, मन अमन प्रिय हो जाता है, मेरी आत्मा को शुद्धता मिल जाती है, आराम मिल जाता है, सुकून मिल जाता है। अरे अबू बकर, जिस नाम पे ये मार रहे हैं वही नाम तो हमारे दर्द की दवा है। फूलों की सेज पे हो तब भी अल्लाह अल्लाह, अंगारों के बिस्तर पे भी हो तब भी अल्लाह अल्लाह। मेरा रब कहता है पहले पक्का मुसलमान बन जा। जिंदगी, सलाहुद्दीन अयूबी या खालिद बिन वलीद ने फरमाया था कि मौत तो एक दिन आएगी लेकिन डरपोकों की मौत बिस्तरों पर जान बचाते बचाते आती है, और मर्दों की मौत मैदान में मौला के राह में जान लुटाते लुटाते आ जाती है। मौत तो एक दिन आएगी लेकिन हम अल्लाह के मानने वाले पक्के बन जाए मुसलमान। और पहली मुसलमान की वस्फ क्या है? जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह, जबान से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तौहीद और रिसालत को जो जबान से गवाही दे, पहली अलामत। फिर फरमाया बात यहां पर नहीं हुई, आगे फरमाया वह इकामस्सला। और दूसरा मुसलमानी निशानी है पंच वक्ती नमाज की पाबंदी करना, नमाज को कायम रखना। अब यहां पर बात इस्लाम की हो रही है। अब कोई कहे कि नमाज तो हम पढ़े आता जाता कुछ नहीं, मेरे महबूब फरमाते हैं अल्लाह ला यनजुरु इला सौरेकुम वला इला अमवालेकुम वला कि यनजुरु इला नियातिकुम व कुलूबिकुम। मौला तेरी शक्ल और सूरत को नहीं देखता, तेरे हाव भाव को नहीं देखता, तेरी लहज और जबान और तरन्नुम को नहीं देखता, तेरी फसाहत और बलागत को नहीं देखता, तेरी तजवीद और किरत को नहीं देखता, तू सर तो झुका ले, मौला तो सिर्फ तेरे दिल को देखता है कि मेरा बंदा बिजनेस छोड़ के आया किस लिए है। जरा इसके दिल को देख फरिश्तों, क्यों आया कारोबार छोड़ के, खेत खलियान छोड़ के, न सजदे में तस्बीह पढ़नी आई, न रुकू की तकबीर कहनी आई, न इसको अतहियात पढ़ना आया, फिर भी झुकने आ गया, जरा दिल देख क्यों आया। तो दिले मोमिन कहता है आया इसलिए नहीं कि कबूल करे या रद्द करे, आया इसलिए हूं कि मुस्तफा की आंखों की ठंडक है, सुना है मुस्तफा खुश होते हैं, मैं सर झुका कर मेरे नबी को खुश करने के। एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, दूसरी खूबी है नमाज, इस्लाम की दूसरी खूबी। अब जरा आइए हजरत बायजीद अल-बस्तामी की बात करते हैं, बहुत बड़े अल्लाह के वली, जबरदस्त वली, जिसकी 7 साल की उम्र से लेके 80 या लगभग की उम्र हुई, जिंदगी में कभी नमाज़े तहज्जुद का 7 साल की उम्र से कजा नहीं। बायजीद अल-बस्तामी, कौन बायजीद अल-बस्तामी? जो हकायक और मारिफत का अपने आप में समंदर, जो तसव्वुफ और सुलू की जीती जागती तस्वीर हो, जो मारिफत का खजाना हो, जो मारिफत और विलायत का बेबहा समंदर हो, बायजीद अल-बस्तामी। पढ़ने के लिए मदरसे 4-5 साल की उम्र थी, वालिदे गिरामी ने छोड़ा, उस्ताद के पास पढ़ने गए। कुरान मजीद में एक आयत आती है, मेरे वो बंदे के जो आधी रात को उठ जाते हैं और मौला के हुक्म सुनकर नमाजें फर्ज भी पढ़ें
लेकिन आधी रात को उठकर ततजाफा जुनूबहुन अलिल मदाजे, उनकी करवटें बिस्तरों से अलग हो जाती है रातों को। जो कयामुल लैल करने वाले हैं, नफली इबादत, फराइज सुन्नत वाजिबात की बात नहीं हो रही, नफली इबादत। ये आयत जब कुरान में पढ़ते पढ़ते बायज़ीद अल-बस्तामी ने पढ़ी, 5-7 साल के होंगे, अपने वालिद के पास आए, कहा अब्बा हुजूर मुझे सिखाइए, मैं नमाज पढ़ूंगा और रातों को उठकर इबादत करूंगा। वालिद कौन है? बहुत बड़े जमाने के हजरत तैफूर बिन यजीद, जमाने के कामिल वली, मां भी वलिया, बाप जबरदस्त कामिल बुजुर्ग। रिवायतों में आता है कि अगर बायजीद अल-बस्तामी के वालिदे गिरामी किसी मुर्दा दिल पर खाली यूं ही देख लें तो उसी वक्त अल्लाह उनके दिल को जिंदा फरमाए। सुभान अल्लाह। जिसकी नजरें कीमिया थी, जिसमें कशिश थी, आधी रात को 7 साल का बेटा उठ के कहता है अब्बा जी मुझे नमाज सिखाइए। इस्लाम हो तो ये सा बच्चे बाप को कहते हैं नमाज सिखाइए। बायजीद अल-बस्तामी ने कहा बेटे तुझ पे फर्ज नहीं है, 10-12 साल के बाद फर्ज होगी, सो जा, तुझ पे कोई फर्ज नहीं है, न पढ़े तो कोई प्रॉब्लम नहीं, छुट्टी है, ये जिंदगी के हॉलीडे चल रहे हैं, छुट्टी है, न पढ़। रात की आधी रात गुजर चुकी है, घर के कमरे में बाप है, बेटा है, अल्लाह उसके रसूल है और कोई नहीं। बायजीद अल-बस्तामी ने बाप का बाजू पकड़ लिया, कहा मेरे अब्बा कयामत के दिन अगर अल्लाह ने मुझसे पूछ लिया कि बायजीद तूने इबादत क्यों नहीं की, तब मुझे छुड़ाओगे तुम? तब तुम ये कहोगे कि मैं तो कह दूंगा मौला मैं तो बारात को उठकर बचपन में उन तुतली जबान में कह रहा था पापा मुझे नमाज सिखाइए, अबू मुझे नमाज सिखाइए, लेकिन मेरे बाप कह रहे थे माफी है नहीं सिखाई। क्या कयामत में तुम जवाब दोगे? बायजीद अल-बस्तामी की ये बात सुन के उनके वालिद गिरामी के होश उड़ गए और बाजू पकड़ के कहते हैं बेटा हाँ मैं तुझे नमाज सिखाता हूँ। बेटे को नमाज सिखा दी। बाप कभी कभार दरस हदीस भी देते थे, तसव्वुफ का दर्स पढ़ाते थे, ज़ौदो वरा का भी पाठ पढ़ाते थे, कभी कभार इबादत में थक जाए ऊंग आ जाए, लेकिन बायजीद 7 साल से क़ियामुल लैल 40 साल तक, क़ियामुल लैल फर्ज वाजिब सुन्नत की बात नहीं हो रही। एक दिन बायजीद अल-बस्तामी इबादत कर रहे हैं और इनके वालिद किरामी मुसल्ला बिछा के अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हैं, तो औलिया अल्लाह को कुछ निदाएं होती हैं, तो किसी ने आवाज दी कि बायजीद मांग तुझे क्या चाहिए, बायजीद के वालिद मांग तुझे इब्ने ईसा मांग क्या चाहिए, तो बायजीद अल-बस्तामी के वालिद कहते हैं मौला अब सब कुछ तो तूने दे दिया, कुछ तो मांग ले, कच्चे झूपड़े में रह रहा है, कुछ मांग ले, जायदाद जागीरी मांग ले। अर्ज करते मेरे मौला माँ बाप की बड़ी जागीर और जायदाद तो औलाद का वफादार होना है, तूने बचपन से बायजीद जैसा बेटा दे दिया, अब तंग दस्ती न रही, वो जायदाद किस काम की के बेटा ना फरमान हो, तेरा शुक्र है कि बाप तो जरा आधी रात के बाद सजदा करता है, बेटा शुरू रात से ही तेरी बारगाह में सजदा रेज। इससे बड़ा और खजाना क्या है? मेरा रब फरमाता है कि बंदे पहले मुसलमान बन गए और मुसलमानी में पहली चीज नमाज है। अच्छा दूसरी खूबी नमाज की, एक अहम खूबी यह है कि इस्लाम में रोजा है फर्ज, ज़कात है फर्ज, हज है फर्ज, बाकी और भी दीगर अमाल हैं। हर अमल साले, हर नुक्ताए साले, नेक नुक्ता, हर नेक अमल, हर नेक अच्छी लकीर रसूलुल्लाह के कल्बे अतहर पर नाजिल हुई है जमीन पर।
हुजूर किसी अमल खैर को, किसी फर्जो वाजिब को आसमानों पर लेने के लिए नहीं गए। हर फर्ज जमीन पे उतरा है। नमाज अहम इबादत वो है कि खुदा ने जमीन पे नहीं उतारी, का महबूब ये अहम इबादत है। तू रूबरू लेने आ जा ताकि तेरे और मेरे बीच में जो शब्बे असरा के राजों हो उन राजों में से एक राज पंच वक्ती नमाज। अहम इबादत नमाज है। अब पढ़ना आए कि ना आए पर सर झुकाना कभी बंद न हो। कुरान हमें इस बात की तरफ इशारा करता है कि अपने बच्चों को बचपन से नमाज के आदि बनाओ। बचपन से ही माँ बाप घरों में नफल पढ़ें, सुन्नत पढ़ें, आधी रात को उठें, कभी कुरान उठाएं। क्यों? ताकि बच्चे देखें तो कल इन बच्चों में ये कल्चर पैदा हो। पुरानी रस्म और रवाज को छोड़ो। हम कब तक 10 बजे तक सोते रहेंगे, कब तक 11-12 बजे तक सोते रहेंगे? आधी रात को उठ, फजर के वक्त उठ ताकि आलो औलाद उठे। और उस वक्त जो मौला के हुजूर सर झुकता है पूरा दिन अल्लाह ताला रहमत अपनी रहमतों में नवाजता रहता है। इसीलिए इस्लाम की दूसरी वस्फ है नमाज। इस्लाम का दूसरा रुकन कहो, इस्लाम का दूसरा मीनारा कहो, इस्लाम का दूसरा पिलर कहो, इस्लाम की दूसरी अलामत कहो नमाज। तीसरी फरमाया वसिया में रमजान, रमजान के रोजे। तू मुसलमान तो बन, कलमा पढ़, नमाज पढ़, कायम कर और रोजे तो रख। रमजान के महीने में कलमा पढ़ने वाला ये हो ही नहीं सकता कि दिन में बाजारों में खाता नजर आए, घरों में चूल्हा जलता नजर आए। हमारी तारीख इन वाकयात से भरी पड़ी है। जमाना था बगदाद का, वो बगदाद के जहां पर तसव्वुफ और विलायत के मीनार कायम थे। एक तरफ अहमद बिन हम्बल हो तो दूसरी तरफ उफ के विलायत का चमकता हुआ सितारा इमाम आजम अबू हनीफा हो तो तीसरी तरफ हजरत जुनेद अल बगदादी हो। उसी बगदाद में बिशर अल आफी हो, उसी बगदाद में इमाम मोहम्मद इदरीस शाफई हो, उसी बगदाद में इल्म मारिफत और इश्क विलायत का समंदर अहमद बिन हम्बल हो। उस बगदाद की तारीख हमें मिलती है कि बाप बेटे यहूदी हैं, बगदाद शहर में घूमने निकलते हैं तो बेटे ने बाजार में कोई खाने की चीज देख ली, ले ली और उसी वक्त खाना शुरू कर दिया। बाप ने तमाच मारी, कहा अब्बा हुजूर क्यों मार रहे हो? कहा बेटा रमजान का महीना है और तू बाजार में खा रहा है। उसने कहा अब्बा जी ये रमजान का महीना हमारा नहीं है, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ये तो मुसलमानों का रमजान है। हम तो यहूदी हैं, मुस्लिम मानने वाले शरीयत के हैं, हमारे लिए तो कोई रोजा नहीं है, हम दिन को बेरोको टोक खा सकते हैं, ये तो मुसलमानों का महीना है। तो यहूदी ने जवाब क्या दिया था? कहा बेटे है तो मुसलमानों का महीना, लेकिन मुसलमानों में वक्त का इमाम आजम बगदाद में है, वक्त के बड़े बड़े औलिया बगदाद में है। हमें शर्म आती है कि रमजान के महीने में जहाँ इतने बड़े मारिफत और विलायत और शरीयत और सुन्नत के मीनारे आजम हो उनके शहर में हम यहूदी होकर दिन में कैसे खाना खाएं? नहीं बेटा, हम दिन में नहीं खाएंगे, मुसलमानों के महीने की भी हम इज्जत करेंगे। कल का दौर ये था कि यहूद हमारी इज्जत किया करते थे, आज खुद मुसलमान बाजारों में खा रहा है, खुद मुसलमान चौराहों पे चाय पी रहा है। अरे वो आमदनी किस काम की, वो होटल की आवक किस काम की जो लाखों मुसलमानों को गुनहगार करे? तू रात को तो रिस्क कारोबार कमा, दिन में रमजान की हुर्मत को बपेशे नजर, अगर इन तमाम तर खाने पीने से बचकर पूरा दिन तूने अल्लाह के लिए रोजा रखा, मेरा रब फरमाता है इसकी जजा कोई और नहीं, जजा यह है कि मैं अपना दीदार तुझे अता करूंगा। इसीलिए तीसरी इस्लाम का बुनियादी उसूल है रमजान के रोजे। मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह ने अपनी बारगाह में जन्नत के दरवाजे बनाए हैं। एक ऐसा दरवाजा है जिसको बाबे रयान कहते हैं और ये जन्नत का आला दरवाजा है। इसमें वही दाखिल होगा जिसने दुनिया में रोजे रखे होंगे।
आगे कुरान फरमाता है इस्लाम का चौथा रुकन है हज बैतुल्लाह, मक्के और मदीने की हाजिरी। नमाज रोजा हज, नमाज रोजा और ज़कात अपने गांव में पढ़, नमाज अपने गांव की मस्जिद में पढ़, रोजा अपने गांव में रख, ज़कात भी अपने गांव के फुकरा गुरबा को दे, सदके खैरात सब गांव में कर। लेकिन दुनिया की संगत, दुनिया की सोहबत, ये यारियां, ये दोस्तियां, ये माहौल, ये माशरा, ये उठते बैठते हालात ने दिल को फिर भी मेला बनाए रखा, दिल साफ नहीं हुआ, दिलों में वो रिक्कत, वो रूहानियत, वो तड़प, वो रोना, वो लिज्जत पैदा नहीं हुई। तो मेरे रब ने फरमाया, बंदे इतनी इबादत की फिर भी दिल लजीज नहीं हुआ, तो एक बार जिंदगी में मेरे महबूब के दयार में आ जा, तेरी निगाह काबे पे पड़ेगी, दिल को लिज्जत अता कर देंगे, तेरी निगाह मुस्तफा के गुंबद पर पड़ेगी। ये मक्के मदीने की हाजिरी यहाँ कर दे, हाजिरी तो तेरी नमाज में भी थी, हाजिरी तो तेरी रमजान में भी थी, हाजिरी तो मेरी बारका में तेरी दाए अरकान में भी थी, लेकिन जब मेरे बाग घर और मेरे मुस्तफा की दहलीज की हाजिरी थी, तो तुझे ऐसा पाक कर देंगे जैसे माँ के पेट से अभी। दिलों का जंग उतारना है तो फिर मेरी बारगाह में। तो कुरान मजीद ने फरमाया, मुसलमानों ये इस्लाम है पांच बुनियादी चीजें, पहले मुसलमान बनो, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, फरमाया बेशक मुसलमान मर्द मुसलमान औरत, वल मोमिनीन वल मोमिनात। फिर दूसरा स्टेप बनाया, खाली जाहिर का इस्लाम ना हो, अंदर का ईमान भी, जिस अल्लाह को अल्लाह मान रहे हैं उस पर भरोसा भी, उस पर तवक्कुल भी, उस पर आसरा भी हो, और जिस रसूल का कलमा पढ़ के उसके मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ रहे हैं उस मुस्तफा की जात पर यकीन भी, जिसके हुजूर नमाज पढ़ के सर झुका रहे हैं हर उस रुकन पर इसकी इसकी इसका ईमान भी हो, दिल भी गवाही दे, जबान भी गवाही दे, और दिल भी कहे अल्लाह इबादत के लायक है, रसूल बेमिसलो बेमिसाल है, इस्लाम दीन हक है, कब्र के सवाल हक है, कयामत का दिन हक है, जजा और सजा हक है, पुल सिरात हक है, ये सिर्फ वायात बातें नहीं, दिल भी गवाही दे, का दिल अल्लाह के काम में झुकता रहे, सर भी झुकता रहे, तो वो मुसलमान भी है और मोमिन भी है। फिर फरमाया मुसलमान मर्द मुसलमान औरत है, मोमिन मर्द मोमिन औरत है, कानतीन वल कानता, फरमा बरदार मर्द फरमा बरदार औरत है। और ये फरमान किसी का न माने, माने तो मदीने वाले का माने, मेरे रसूल का फरमान, नबी का फरमान, बात खत्म हो गई, दुनिया इधर की उधर हो जाए, बात खत्म हो गई। मेरे रसूल ने मजहब में सोना पहनना हराम नहीं था, आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नमाज में सलाम फेरा तो देखा सहाबाए किराम हाथों में फखरिया तौर पे अच्छी अच्छी मोटी मोटी अंगूठियां पहन के नमाज में, इस्लाम में अभी सोना हराम नहीं हुआ, सब आहिस्ते आहिस्ते हुआ, हुजूर ने सलाम फेरा, फरमाया कि आज से मैं मर्द के लिए सोना हराम करार दे रहा। सहाबाए किराम ने उतार के उसी जगह फेंक दी, 20,000, 25,000, 50,000, 24 कैरेट, 25 कैरेट, 26 कैरेट, कैरेट का डिग्रियों का सोना बेहतरीन फेंक दी। मुनाफिक लोग सफों में थे मदीनतुत तैयबा में, मेरे नबी ने जब नमाज से फारिग हुए सहाबा घरों को जाने लगे, सोन की अंगूठियां 20, 25, 50 मस्जिद में बार पड़ी, रास्ता जो आम रास्ता था रास्ते पे पड़ी है। तो मुनाफिकों ने कहा कि अरे असाबे रसूल उठा लो, मर्दों को सोना आराम है, औरतों को रसूलुल्लाह ने आराम नहीं किया, ये तो उठा लो, कीमती अंगूठियां हैं, बीवियों को दे देना, किसी सहाबी ने नहीं उठाई, बात तो पते की कही है उन्होंने, उठाई नहीं। तो किसी ने कहा कि अबू बकर तुम कहो उठा ले, हजरत अबू बकर ने मुस्कुरा के कहा नादान तू मिजाज आशिकों को पहचानता नहीं है, नबी ने हराम करार दे दिया, जिसको नबी फेंकवा दे, सहाबा का ये ईमान ही नहीं है कि घरों के लिए भी उठा ले, बस नबी ने फेंकवा दिया, बात खत्म, मेरे रसूल ने कह दिया हराम, तो वो चीज हमें अपने अहलो अयाल के लिए भी नहीं चाहिए, बस काने तीन अवल काने था, फरमा बरदार, फरमाया फरमा बरदार मर्द और फरमा बरदार औरतें। फिर फरमाया वस्सादिकीन वस्सादिकात,
सच्चाई पर रहने वाले मर्द, सच्चाई पर रहने वाली औरतें, और साबिरीन व साबिरात, दीन पर अमल करेंगे तो तकलीफ तो आएगी, उस पर सब्र करने वाले मर्द, सब्र करने वाली औरतें, और सादिकात व सादिक व सादिकीन व सादिकात, अल्लाह की राह में खर्च करने वाले मर्द, खर्च करने वाली औरतें, व खाशीन व खाशियात, अल्लाह के हुजूर आजजी इंकिसारी करने वाले मर्द, आजजी इंकिसारी में रोने तड़पने वाली औरतें, फरमाया वल मुतसद्दिकीन वल मुतसद्दिकात, व साइमीन व साइमात, रोजा रखने वाले मर्द, रोजा रखने वाली औरतें, वल हाफिजीन फुरूजहुम वल हाफिजात, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द, और अपनी निगाहों और शर्मगाहों की हिफाजत करने वाली औरतें, न इस निगाह से किसी खैर को पसंद करे, न शर्मगाह की किसी खैर की तरफ जाए। मेरे आका फरमाते हैं, दो चीजों की जो मुझे जमानत दे दे, मोहम्मद रोकर मैं उसे जन्नत बांटता है। फरमाया एक जो दोनों लबों के बीच में है, दूसरी जो दोनों जानों के बीच में है, जो अपनी जबान की, अपनी शर्मगाह की हिफाजत की मुझे गारंटी दे दे, मोहम्मद रसूलुल्लाह उसे दो दुनिया में जन्नत अता फरमाएगा। कुरान कहता है हाफिजीन वल हाफिजात, वज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़ाकिरात, और कसरत से अल्लाह का जिक्र करने वाले, रात हो या दिन हो। तौरात में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, ए बारी ताला, तेरे महबूब की उम्मत कैसी होगी, उसकी औसाफ क्या है? फरमाया पहली वस्फ ये है, अल्हामिदून अला कुल्ले हाल वज़ाकिरून अल्लाह कसीरा। फरमाया पहली अलामत ये है कि जब भी हाल पूछा जाएगा तो मुस्तफा की उम्मत अल्लाह की तारीफ करते नजर आएंगे, जब भी मौका मिलेगा तो उसका जिक्र करते नजर आएंगे। इसीलिए फरमाया जिनमें ये 10 खूबियां आ जाए, अदल्लाहु लहुम अजरन, फरमाया अल्लाह ताला उनके लिए, अदल्लाहु लहुम मगफिरतन, उन्हें माफी अता फरमाता है, कजी कमी भूल को माफी देता है, वो अजरन अजीमा। फरमाया मेरे महबूब के गुलामों, तुम दुनिया में इस्लाम पर रहे, ईमान पर रहे, कनात पसंद रहे, साबिरीन में रहे, साइमीन में रहे, शाकिरीन और जाकिरीन में रहे, हाफिजीन फुरूज में रहे, मेरे महबूब के गुलामों, दुनिया की जिंदगी तो कुछ नहीं, आज मैं तुम्हें अजरे अजीम देता हूं, वो अजर ये है जो आका ने फरमाया, ला ऐशा इल्ला ऐशा आखिरा, सबसे बड़ा अजर ये है कि कयामत में अल्लाह ताला मन पसंद की जिंदगी अता फरमाए। अल्लाह ताला हम मुसलमानों को दुनिया में हमारी जिंदगी रसूल के मन पर गुजारने की तौफीक अता फरमाए, कयामत में अल्लाह अपने मन की जिंदगी हमें अता फरमाएगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।